हेलो फ्रेंड्स, मैं किरण कुमार आप लोगों का यूट्यूब चैनल टेक्निकल ज्ञान में आप लोगों को स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं कि फिटिंग हुआ सीलिंग फैन में कैपेसिटर को कैसे चेंज किया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। कैपेसिटर की कनेक्शन को निकालने से पहले आपको सप्लाई टर्मिनल में चेक करना है करंट आ रहा है कि नहीं। करंट आता होगा तो आपको पहले मेन स्विच को ऑफ करना है, नहीं तो बहुत चांसेस रहता है करंट लग जाने का। इसलिए आपको पहले चेक करना है करंट आ रहा है कि नहीं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा तो करंट नहीं आ रहा है, आपको भी ऐसे ही चेक कर देना है। उसके बाद आपको कैपेसिटर का कनेक्शन को निकालना है। कैपेसिटर के होल्डर में लेफ्ट साइड में 3 टर्मिनल होता है। 3 टर्मिनल्स में देखना है आपको कौन सा 2 टर्मिनल में कैपेसिटर का वायर लगा हुआ है, उसी 2 टर्मिनल को आपको निकालना है। और आपको मार्किंग करना है कौन सा वायर कहाँ पे लगा हुआ था पहले, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा कौन सा वायर कहाँ पे लगा हुआ था। वायर ऊपर नीचे हो जाएगा तो आपका फैन रिवर्स डायरेक्शन में घूमेगा, इसलिए आपको पहले चेक करना है कि कौन सा वायर कहाँ पे लगा हुआ था, आपको मार्किंग करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये ब्लू वायर और ब्लैक वायर, रेड वायर, तीनों वायर निकला हुआ है इसमें से। ब्लू वायर हमारा रनिंग वायरिंग का है और ब्लैक वायर हमारा स्टार्टिंग वायरिंग का है और रेड वायर हमारा कॉमन वायर है। अब हम कैपेसिटर को बाहर निकाल देंगे। ये कैपेसिटर हमारा वीक हो चुका है, इसलिए हमारा फैन स्पीड नहीं घूम रहा है, स्लो घूम रहा है, इसलिए हम इस कैपेसिटर को चेंज कर देंगे। अभी कैपेसिटर को कैसे चेक किया जाता है, ख़राब है कि सही है, इसके बारे में आपको पता नहीं है तो उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना दिया है। इस वीडियो के नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है, उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उस वीडियो का लिंक दे दिया है, चाहे तो आप जाके देख सकते हो और चेक कर सकते हो आपका कैपेसिटर ख़राब है कि सही है। तो देखिए फ्रेंड्स, वो पुराना कैपेसिटर को मैंने हटा दिया है और नया कैपेसिटर को मैं होल्डर में बिठा देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब कैपेसिटर का कनेक्शन करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा ब्लू वायर हमारा रनिंग वायरिंग का है और ये ब्लैक वायर हमारा स्टार्टिंग वायरिंग का है। इस 2 वायर में कैपेसिटर को 2 वायर को जोड़ देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, कैपेसिटर का 2 वायर को वायरिंग का 2 वायर में जोड़ देते हैं। पहले सीलिंग फैन में हमेशा कॉमन वायर और रनिंग वायरिंग को सप्लाई दिया जाता है, तो हमारा फैन सही डायरेक्शन में घूमता है। गलती से आप स्टार्टिंग वायरिंग और कॉमन वायर को आप सप्लाई दे देंगे तो आपका फैन रिवर्स डायरेक्शन में घूमेगा। इसलिए मैंने पहले से ही बता दिया था, आपको जब वायर को खोलते हो तब आपको पता करना है आपका कौन सा वायर कहाँ से निकला था, आपको देखना है कौन सा वायर में सप्लाई दिया गया था। इस फैन में हमारा ब्लू वायर रनिंग वायरिंग है, इसलिए मैंने रनिंग वायरिंग को सप्लाई दे दिया है कनेक्शन। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा ब्लैक वायर हमारा स्टार्टिंग वायरिंग का है, इसलिए मैंने बीच वाला में दे दिया है उसको, उसमें कोई सप्लाई नहीं दिया जाता है। आपको भी ऐसे ही मार्किंग करना है और आपको भी वायर जहाँ पे लगा हुआ था पहले वहाँ पे ही ऐसे वायर को लगा देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा कनेक्शन अभी हो चुका है। अब हम टेस्टिंग करेंगे ये हमारा फैन सही डायरेक्शन में घूम रहा है कि नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा फैन सही डायरेक्शन में रोटेटिंग कर रहा है और पहले से अभी बहुत अच्छा स्पीड दे रहा है। आपको भी ऐसे ही कनेक्शन कर देना है और कैपेसिटर को चेंज कर देना है, आपका फैन भी पहले से अच्छा स्पीड दे देगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो यही समाप्त करते हैं। वीडियो आपको समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।